ला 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 ला। ओ तेल वाले भैया, पेट्रोल डाल इसमें 500 रुपए का। जी बाबूजी। 500 रुपए का पान। अरे सही डालिए, बिल्कुल कम ना रहना चाहिए बिल्कुल भी। ठीक है बाबूजी, खोलो टंकी और गिनते रहो अपनी भूले। 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10। बस बस? अबे पिछले महीने तो 15 बूंद डाली थी तूने 500 रुपए में। अरे बाबूजी शुक्र मनाओ, 500 की 10 बूंद डल भी रही हैं। अगर सरकार की नजर सीधी रही ना तो अगले महीने 500 की 6 बूंद डलेंगे बस। अगर इसकी टंकी फुल करानी हो मुझे तो क्या करूं? प्लॉट कितने गज का तुम्हारा? 50 गज का। बेच दो फिर हो जाएगी, टंकी फुल कर देंगे। जाओ। ठीक। हे